हेलो दोस्तों। एक ऐसा कैमरा जो कम कीमत और अच्छी क्वालिटी के साथ आपके हाथ में नहीं उंगलियों में समा जाए। एक ऐसी स्मार्ट वॉच जो न केवल आपको टाइम बताए बल्कि हेल्थ को भी ट्रैक करे। एक ऐसे हेडफोन जो बाहरी आवाज को दबाकर केवल आपकी वीडियो और ऑडियो की साउंड ही आपको सुनाए। ऐसे ईयरबड जो कम दाम का हो लेकिन वो लंबे समय तक चले। अब सवाल ये है कि क्या वाकई कोई ऐसी कंपनी है जो एक साथ इतनी सारी खूबियों वाले प्रोडक्ट्स बेच रही है? तो जवाब है हाँ। अब आप इस कंपनी के बारे में ज्यादा सोचें, हम ही आपको बता देते हैं कि ये कंपनी कोई और नहीं बल्कि नॉइस है। अब कैसे शानदार खूबियों वाले इस प्रोडक्ट के कारण नॉइस भारतीय बाजार में अपनी जगह बना रहा है और कैसे नॉइस बन रहा है एक बड़ा ब्रांड, ये जानने के लिए बने रहिए अंत तक हमारे साथ। नॉइस की सक्सेस दो भाइयों की सक्सेस की कहानी है दोस्तों, इसलिए इसके बारे में ज्यादा जानने से पहले आपको अमन खत्री और गौरव खत्री के बारे में जान लेना चाहिए। आज के दौर में जहां पैसे और जायदाद का बंटवारा भाइयों को अलग कर देता है, तो वहीं ऐसे दौर में ये दोनों भाई मिसाल हैं इस दुनिया के लिए। गौरव खत्री और अमन खत्री यूं तो कजिन ब्रदर हैं जो साथ में पले बड़े तो नहीं है, लेकिन हाँ बड़े होकर दोनों की बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी। गौरव पेशे से पायलट रहे तो वहीं अमन इंटरनेशनल फैशन ब्रांड्स के लिए काम करते थे। दोनों भाइयों के बीच का तालमेल इतना अच्छा था कि दोनों ने साथ में बिजनेस सेटअप करने का मन बना लिया, जिसके लिए गौरव ने अपनी आसमान की उड़ानों को रोक दिया और अमन खत्री के साथ मिलकर एक नई उड़ान की योजना बनाई जो शुरू हुई शोर से। ये वही शोर है जो इन दोनों युवकों को इतना परेशान कर चुका था कि इसे शांत करने के लिए, अपने सपनों को साकार करने के लिए 2014 में उन्होंने कंपनी की नींव डाली। क्योंकि अपने अंदर के शोर को वो अभी एक नया रूप देना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने अपनी कंपनी का नाम नॉइस रखा। शुरुआत में उन्होंने स्मार्टफोन्स की कवर बेचना शुरू किया। इसमें उन्होंने 7 करोड़ रुपए लगाए और महज 1 साल में उनकी कंपनी की नेटवर्थ 10 करोड़ हो गई। इस दौरान उन्होंने पाया कि आने वाला टाइम स्मार्टफोन की एक्सेसरीज का होने वाला है। अपने मार्केट सर्वे के दौरान दोनों ने पाया कि इस तरह के प्रोडक्ट्स जो मार्केट में अवेलेबल हैं काफी महंगे, कम ड्यूरेशन तक चलने वाले। सबसे बड़ी बात यह थी कि इनमें से ज्यादातर कंपनियां चाइनीज थी। यहीं से दोनों ने सोचा कि यूजर्स की इन सभी परेशानियों को खत्म करेंगे। फिर उन्होंने चीप एंड द बेस्ट वेयरेबल और वायरलेस प्रोडक्ट बनाने की शुरुआत की। उस वक्त नॉइस इंडिया की ऐसी पहली कंपनी थी दोस्तों जिसने भारत में वायरलेस ईयरबड लॉन्च किए। इस प्रोडक्ट का नाम नॉइस शॉर्ट्स है। नॉइस अपने प्रोडक्ट बनाने में खुद की टेक्निक का इस्तेमाल करता है। इसकी शुरुआत के 2 साल बाद उन्होंने वियरेबल और ब्लूटूथ ईयरफोन लॉन्च किए। यहीं से नॉइस ने अपने प्रोडक्ट से मार्केट में शोर मचा दिया। साल 2018 में उनकी कंपनी की नेटवर्थ 225 करोड़ रुपए हो गई। साल 2020 के आते आते नेटवर्थ 430 करोड़ रुपए की हो गई। नॉइस साल 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 में Amazon और फ्लिपकार्ट पर भी बेस्ट सेलर बना। इतना ही नहीं, वायरलेस ईयरफोन के मामले में वो टॉप 5 कंपनीज में भी लिस्टेड हुआ। इंडिया में वेयरेबल मार्केट हर साल 100% से ज्यादा के रेट से बढ़ रहे हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें घरेलू और स्टार्टअप कंपनियों का दबदबा बढ़ा है। महज 2-4 साल पहले की बात है। आपको याद होगा कि इंडियन वेयरेबल मार्केट में चाइनीज कंपनियों की धाक थी, जिसको लेकर वक्त बेवक्त सवाल भी उठते रहते थे, सड़कों पर प्रदर्शन भी होते थे, सार्वजनिक तौर पर इसका काफी विरोध भी होता रहा है। लेकिन अब वक्त बदल गया है और साथ ही साथ भारतीय मार्केट में फायरबोल्ट, बोट, नॉइस जैसी कंपनियों ने अपनी पकड़ बना ली है। अब इन कंपनियों को लेकर ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि विदेशी कंपनियों पर पूरी तरह से भारी पड़ चुकी है। इन कंपनियों के प्रोडक्ट्स में स्मार्ट वॉच ने अपनी एक अलग जगह बनाई है, जिसमें नॉइस कंपनी पहले नंबर पर है। एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन वेयरेबल मार्केट में नॉइस का मार्केट शेयर 28.6% है। 26.9% के साथ बोट दूसरे स्थान पर है। वहीं कभी भारत में सिक्का चलाने वाली विदेशी कंपनी अमेजफिट इस मामले में 9.3% के साथ तीसरे स्थान पर है। साफ है कि विदेशी कंपनी की स्थिति कितनी नीचे जा चुकी है दोस्तों। IDC यानी इंटरनेशनल डेटा कॉर्पोरेशन की रिपोर्ट के मुताबिक साल 2021 में इंडिया में स्मार्ट वॉच मार्केट का ग्रोथ 364% रहा। ये पिछले साल के मुताबिक 12.2 मिलियन यूनिट की ग्रोथ को दिखाता है। साल 2021 की चौथी तिमाही में इंडियन स्मार्ट वॉच कंपनियों ने 4.9 मिलियन स्मार्ट वॉच की शिपमेंट की थी। इसका मतलब ये हुआ कि न केवल भारत में बल्कि विदेशों में भी इन कंपनियों ने अपने प्रोडक्ट जमकर बेचे। वहीं नॉइस की ग्रोथ पिछले साल यानी 2021 में 410% थी। इसके प्रोडक्ट नॉइस कलर फिट प्रो 2, कलर फिट प्रो 3 और नॉइस पल्स का मार्केट शेयर 60.4% रहा। केवल स्मार्ट वॉच ही नहीं, नॉइस कैमरा, हेडफोन, ईयरबड्स और तमाम तरह के गैजेट्स बनाती है। अब नॉइस इतना बड़ा ब्रांड बेशक बन गया हो, लेकिन कहते हैं ना, परेशानियां जिंदगी का हिस्सा है जो कामयाबी के रास्ते पर आपको जरूर मिलती हैं। कुछ ऐसा ही रहा नॉइस का सफर।
अमित और गौरव दोनों ने ही जब बाजार में नॉइस को उतारने का सोचा तब उनके पास इस तरह की कोई काम का एक्सपीरियंस नहीं था। इंडियन मार्केट में कई बड़े विदेशी प्लेयर्स ने पहले ही पांव जमा रखे थे। साथ ही चाइनीज प्रोडक्ट्स की भी इंडियन मार्केट में धाक थी। क्योंकि कंपनियों ने दशकों से बाजार में मजबूती बनाकर रखी थी, ऐसे वक्त में नए प्लेयर्स के लिए बाजार में पांव जमाना तो क्या, पैर रखना भी इम्पॉसिबल लग रहा था। फिर एक सोच के साथ उन्होंने बाजार में उतरने का सोचा। लोकल फॉर वोकल के अंदाज में उन्होंने होम ग्रोन ब्रांड का कॉन्सेप्ट को अपनाया। कई फीडबैक के जरिए उन्होंने लोगों की मांग को समझा, जिसमें से ये निकल कर आया कि इन प्रोडक्ट्स के दाम काफी ऊंचे हैं। फिर क्या था, चीप एंड द बेस्ट को उन्होंने अपनी कंपनी का यूएसपी बना लिया और फिर इसी आधार पर उन्होंने अपनी कंपनी को ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया। सफलता के शिखर पर पहुंचने के बाद उन्हें एक और परेशानी का सामना करना पड़ा, क्योंकि उस टाइम इंडियन बाजार में चाइनीज कंपनियों की साख थी। इनके दाम काफी सस्ते हुआ करते थे। इधर नॉइस कंपनी ने भी अपने प्रोडक्ट सस्ते उतारे थे। ऐसे में मार्केट में ये सवाल उठने लगे है कि क्या नॉइस भी एक चाइनीज कंपनी है। लेकिन इसके प्रोडक्ट की ड्यूरेबिलिटी ने न केवल लोगों के भ्रम को दूर किया, बल्कि चीनी कंपनियों को काफी पीछे छोड़कर वेयरेबल मार्केट की नंबर 1 कंपनी बनी। अब ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि नॉइस कंपनी का फ्यूचर भी बढ़िया होने वाला है, क्योंकि वेयरेबल गैजेट्स के बाद अब बाजार में TWS एयरबड्स की मांग बढ़ रही है। इसे देखते हुए नॉइस ने सितंबर 2021 में नॉइस बड्स VS303 TWS लॉन्च किया, जिसकी क्वालिटी काफी अच्छी है और कीमत बहुत ही कम है। इस कंपनी का फ्यूचर प्लान नए जमाने के टेक प्रोडक्ट के बाजार में उतरने का है। साथ ही कम पैसे खर्च कर इनकी ब्रांडिंग पर फोकस करने का प्लान है। इसके लिए अब नॉइस एडवर्टीजमेंट की ओर जाने का प्लान भी कर रही है। वैसे तो नॉइस कंपनी ने सफलता के झंडे अधिकतर ऑनलाइन सेल के दम पर गाड़े हैं। अब इस कंपनी के सामने ऑफलाइन मार्केट को बढ़ाना सबसे बड़ी चुनौती है। वहीं इसी सेगमेंट की इंडियन कंपनी बोट जैसी कंपनियों से भी इसका कड़ा मुकाबला है। साथ ही इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम की सेटिंग भी एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि डिजिटल इंडिया का नारा देने वाले इस देश में आज भी काफी बड़ा ऑफलाइन बाजार है। बड़े शहरों में तो ऑनलाइन जोर पर है, लेकिन 2 टियर टाउन और गांव कस्बों में अपनी पकड़ बनाने के लिए कंपनी को इस ओर भी ध्यान देना होगा, ताकि इसकी सफलता की नॉइस और भी बढ़ सके। आपने कभी इस ब्रांड के किसी प्रोडक्ट का यूज किया है, और किया है तो ये कैसा है? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें, साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूलें।